छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको बलगम है, खांसी है, कफ है, छोटा बच्चा है, तो ये 2-3 पत्ते को निकाल लीजिए, 1-2 पत्ते तुलसी का, इसको घोट करके थोड़ा सा पानी निकाल करके 1-2 चम्मच रस थोड़ा शहद मिला के आप चटा दीजिए। आप देखेंगे तुरंत लाभ हो जाएगा। और यदि उसको आप 2-4 बार 2-3 दिन पिला दें तो कहना ही क्या, कितना भी भयानक कफ की बीमारी है, कफ का रोग है, वो बच्चों की जो खांसी है वह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दूसरा, इन पत्तियों को तोड़ करके पीस करके अच्छी तरह से उसमें थोड़ी काली मिर्च मिला करके, और यदि आप छोटे छोटे दाना बना करके गोली बना करके रखते हैं तो आप बड़े हों तो उस गोली को आप चूस भी सकते हैं, और छोटे बच्चे हों तो इसको घिस करके भी थोड़ा सा शहद मिलाकर चटा देने से खांसी ठीक हो जाएगी हमेशा के लिए। और यदि आप चमत्कार भी दिखाना चाहते हैं, ये निरापद प्रयोग है, आपके घर और अड़ोस पड़ोस में किसी को खांसी है तो ले जाइए, पिला दीजिए, उसको कहिए ये काढ़ा बना करके उसमें मिला दीजिए, आप थोड़े तुलसी, लौंग, इलायची या सुगंधित स्वादिष्ट पेय बना करके आप पिला दीजिए। आप देखेंगे खांसी से आपका पड़ोसी परेशान नहीं होगा और आपको दुआएं देगा, आपको शुभकामनाएं देगा। और हम स्वासारी क्वाथ जो बनाते हैं कफ बलगम खांसी के लिए, उसमें भी यह एक प्रमुख घटक है, उसके लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। स्वासारी क्वाथ बनाया मिलता है, काढ़ा बना करके पीने से कफ, श्वास, खांसी ठीक हो जाता है। स्वासारी क्वाथ हमारे सेवा केंद्रों में मिल जाता है, तो बहुत ही गुणकारी है। फिर भी यदि ताज़ा बासा मिल जाए तो कहना ही क्या, ना मिले तो मैंने बता दिया आपको उसका वैकल्पिक उपाय। पर नहीं रहना है आपको बीमार, कैसे भी आप हो सकते हो ठीक, कभी भी रोग को और कभी भी किसी भी तरह की परेशानी को, मुसीबत को आप छोटा ना समझें, इसका आप सद्य निदान करें, निदान करके तुरंत चिकित्सा करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये बहुत ही अच्छा मैंने प्रयोग आपको बताया।